देखिए नेशनल सॉफ्टबॉल सीनियर्स चैंपियनशिप जो है वो यहाँ हो रही है. दीज आर नेशनल गेम्स जिसमें आपने अभी देखा दैट वी हैव एथलीट्स, वी हैव पार्टिसिपेंट्स फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री. कोई 27 टीम्स फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स एंड यूटीज एंड क्लब्स वो यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा है कि वी हैव सो मेनी पीपल फ्रॉम ऑल ओवर द कंट्री हु आर हियर टुडे. आई एम थैंकफुल टू द फेडरेशन, द नेशनल सॉफ्टबॉल फेडरेशन for having agreed to conduct these national games here in Jammu and Kashmir. हमारी अपनी टीम के लिए it will be a great learning experience. It will be a great inspiration for them also. इस साल हमारी कोशिश है कि हम 25 से ज़्यादा national games जो हैं वो जम्मू कश्मीर में करें. अभी आपने देखा recently पिछले हफ्ते ही हमारे दो national school games football और उसके बाद वॉलीबॉल जो है वो यहाँ इसी बख्शी स्टेडियम में जो है उसकी इनॉग्रेशन हुई थी. ऑनरेबल एलजी साहब ने उनको इनॉग्रेट किया. अगले हफ्ते जम्मू में हमारी दो और गेम्स की, चार नेशनल गेम्स जो हैं होने जा रही हैं. हमारा एंडेवर है कि हम अपने बच्चों को सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ अच्छा एक्सपोजर टू डिफरेंट गेम्स एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करें जिसमें वो एक्सेल कर सकें. सॉफ्टबॉल जो है इट्स एन ओलंपिक गेम. I think it's a very special occasion that we are holding these games today. I must also have a word of appreciation for the Sports Council who have been working hard in conducting these games and in providing a platform to the hamare youngsters jo hain aur hamare youth hain. Aur aap khud dekh rahe hain, aap jahan jaye wahan games chal rahi hain, wahan hamare students, hamare youth alag alag sporting activities mein participate kar rahe hain. Hamara infrastructure jo hai that has grown at an unprecedented scale. I wish and I hope that these games are a great success and all the students, about 1200 of them participants who have come from all over the country, they go back as our ambassadors, they carry out, take the message of love and peace and brotherhood from here in Jammu and Kashmir and they are able to not just excel in the sport lekin they are able to make great friends here as well. आप वो खुद देख सकते हैं स्पोर्ट्स का कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है. आप जहां जाएं आप देखें कि हमारे यूथ जो हैं वहां पे गेम्स खेल रहे हैं. हमारे जो प्लेटफॉर्म उनको हमने दिया है, कई ऐसे स्टेडियम्स बनाए गए हैं जो पहले कभी कोई फ्लडलिट स्टेडियम नहीं था, आज देर आर मोर देन 60 फ्लडलिट स्टेडियम्स. स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज़ है जो हमारे बच्चों को काफ़ी जो सोशल इवल्स हैं, कई ऐसी बुराइयाँ हैं जो समाज में हैं जैसे ड्रग एडिक्शन, उससे दूर रखती है. इट ऑल्सो प्रिपेयर्स a young man, a young youth जो हमारा है उसको prepare करता है to excel in this world. बहुत से ऐसे traits हैं, बहुत से ऐसे attributes हैं जो sports सिखाता है जिसमें हमारी sportsmanship है, teamwork है, honesty है, working together है, working as a team है. I think that sports जो है it is absolutely essential for every person, not just for the youngsters but also for older people. इस साल हमने यहाँ एक नई एक vertical जो है यहाँ launch किया है that is sports for older people also, जिसमें जो हमारे students के अलावा जो हमारे senior citizens हैं, housewives हैं, they are also participating in sports. आप जानते हैं healthy body is a healthy mind and there is no activity better than sports to be able to. ये आज का जो national event है, it is part of our campaign एक भारत श्रेष्ठ भारत campaign, जिसमें हम यहाँ पे senior nationals, junior nationals some of the international championships करवा रहे हैं to spread the message of peace, unity, brotherhood and showcase the talent of Jammu and Kashmir, showcase the infrastructural development that has happened over past 4 years here and then our children also get to know the level of competition. As you see we have invited the school children so that they will witness these matches, they will come to know about how these games are conducted. My name is Harleen Kaur and I am playing for JNK this time. This is 45th Senior Nationals organized by JNK Softball Association and we have a lot of participation this time and we are looking forward for the best organized nationals. The accommodation is good, the teams are happy with the accommodations and also excited about the weather here. So we are looking forward to a very good competition and a healthy competition here. आपको लग रहा है कि ऐसे मैच मुनक्कद होने चाहिए कश्मीर में? हाँ, अभी ऐसा हो रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता द एसोसिएशन इज ब्रिंगिंग कमिंग फॉरवर्ड टू सच इवेंट्स,
So I think it is a healthy competition and healthy environment for the all the players here. तो खिलाड़ियों के लिए क्या कुछ मैसेज रहेगी आप? To do their best and always have the eagle eye and the hawk eye for the trophy. अगर देखा जाए यूथ दिन ब दिन ड्रग की ओर जा रहा है तो उनके लिए कुछ क्या कुछ खास मैसेज? For that of course the sports you know sports is the best option for that to keep your mind deviated from the wrong paths. जी सर, जैसे कि यहाँ पे 45th सॉफ्टबॉल चैंपियनशिप प्रतियोगिता यहाँ पे आयोजित की जा रही है, तो इसके लिए सबसे पहले तो हम श्रीनगर के लिए धन्यवाद करना चाहेंगे जिन्होंने ये सारी चीज़ें हम लोगों के लिए ऑर्गेनाइज़ की. और यहाँ पे हम यूपी स्टेट को रिप्रेजेंट करने आए हैं. ये हम सभी का, गर्ल्स और वुमेंस दोनों का, मेंस का, सबका सौभाग्य है कि हम अपने स्टेट को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं एज अ सॉफ्टबॉल टीम. और सर, हम चाहते हैं कि सॉफ्टबॉल को और भी आगे अहमियत मिले. जैसे कि आप सभी को पता है कि 2028 ओलंपिक्स में सॉफ्टबॉल को ऐड करा गया है, तो इससे हम सभी प्रतिभागियों में एक अलग ही जोश बना हुआ है, जिसके साथ ही कि सारे प्रतिभागी अपना अपना 100% देने के लिए सभी तैयार हैं और सब एक अच्छे ट्रायल से गुजर के आए हैं, सभी यहाँ पे सेलेक्ट होकर के आए हैं. तो इसीलिए मैं यहाँ पे सभी का धन्यवाद करना चाहता हूँ जो जो इस ऑर्गेनाइज कमेटी में यहाँ पे हैं यूपी की तरफ से. सर, खिलाड़ियों के लिए मेरी यही मैसेज रहेगी कि सभी स्पोर्ट्समैनशिप के साथ खेलें. एक गेम है तो गेम को गेम के तरीके से खेलें. हार जीत सभी के लिए लगी रहती है, लेकिन यहाँ पे हम सभी को सीखने का बहुत एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिला हुआ है. सभी सीनियर नेशनल्स खेलने आए हैं, इसमें हर एज ग्रुप के बच्चे हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हमको देख के भी सीखने को मिलेगा और परफॉर्म करके भी सीखने को मिलेगा.